हेलो दोस्तों, मल्टीमीटर का अगर वायर टूट जाए तो इस तरीके से, तो इसे कैसे रिपेयर करते हैं। तो मैं आज इस वीडियो में आपको पूरा रिपेयर करके इसे दिखाऊंगा किस तरीके से रिपेयर करते हैं। तो वायर को मैंने किस इस तरह से सोल्डिंग कर ले रहा है। उसके बाद यहाँ पर बीट को भी सोल्डिंग कर लेंगे और यहाँ कनेक्ट करके उसके बाद यहाँ पर मैं उसके अंदर फिक्स कर दूंगा। अंदर डालकर ये अंदर नहीं जाएगा, आप थोड़ा प्रेशर देंगे पीछे से तो ये चले जाएगा। और पकड़ से इसे बाहर निकाल लीजिए, पूरा मत निकालना नहीं तो टूट जाएगा, थोड़ा सा ही बस। उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ वर्क कर रहा है।